बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कमर टीवी ट्रक डंपर ट्रैक्टर यूट्यूब चैनल पे तमाम दोस्तों को खुशामदीद। फ्रेंड्स, आज आपके लिए 6 व्हीलर बेडफोर्ड मेड इन डीजी खां की वीडियो लाया हूँ। इसकी डेकोरेशन खूबसूरती भी डीजी खां से करवाई गई है। आप देख रहे हैं जी, बहुत ही खूबसूरत और डेकोरेटेड गाड़ी है और बहुत इस पर ख़र्चा किया गया है। बहुत ज़बरदस्त गाड़ी है जी। और जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल का बटन प्रेस किया करें ताकि ऐसी और आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बर वक्त पहुँच सकें। और कमेंट बॉक्स में फ़ीडबैक दिया करें अपना। आपके फ़ीडबैक से मेरी हौसला अफजाई होती है और इंशाल्लाह मैं आपके लिए बहुत अच्छी खूबसूरत प्यारी गाड़ियों की और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आया करूँगा जी अपने चैनल पर। बहुत शुक्रिया।